अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त सब खैर वाफिस से होंगे। आज डेट है 13/9/2025। मैं इस वक्त मौजूद हूँ गंदे नाले के ऊपर, लश्कर की कोट। इस तरफ पे दरिया और ये गंदा नाला है और यहाँ से पानी निकलना शुरू हो गया है। सिटी को और सिविल अस्पताल को जो ख़तरा था वो लाक था, वो उससे खैर बचत होगी। और ये पानी स्पीड के साथ यहाँ से यूँ फसलों में जा रहा है और यूँ आबादियों में दाखिल होना शुरू हो गया है। ये देखिए कहाँ तक पहुँच गया है। अल्लाह पाक हम सबकी हिफाजत फरमाए और सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। मैंने कहा आज की अपडेट आपको दे दूँ। ये देखिए ये पानी यहाँ से आ रहा है, गंदे नाला लश्कर की तरफ। वालेकुम अस्सलाम।